हेलो फ्रेंड्स, आई एम कोमल एंड वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक होम रेमेडी। फ्रेंड्स, अब चल रहा है विंटर सीजन या फिर कभी भी जब भी मौसम चेंज होता है, वेदर चेंज होता है, तो हम बच्चों में खांसी, कफ, कोल्ड की प्रॉब्लम को देखते हैं। मोस्टली ये सभी बच्चों को हो जाता है वेदर चेंज होने से या विंटर्स में। तो फ्रेंड्स, इसी पे के लिए मैं एक होममेड रेमेडी लेके आई हूँ। चलिए फ्रेंड्स, फिर स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें एक लोहे का बर्तन लेना है। मैंने यहाँ लोहे की कढ़ाई ली है, उसमें मैं 2 चमचे पानी के ऐड कर रही हूँ। लोहे का कोई भी बर्तन ले सकते हैं, आप तवा ले सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारा पानी गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें आधा चम्मच अदरक ऐड कर रही हूँ, ये मैंने ग्रेट कर ली है। अब मैं इसमें पिंच ऑफ हल्दी ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास लोहे का बर्तन नहीं है तो आप कोई भी बर्तन यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी 2 लौंग। फ्रेंड, जो हम ये काढ़ा बना रहे हैं वो हमें बच्चों को एक दिन में 3 टाइम देना है। अगर आपका बच्चा 1 साल से छोटा है तो आपको 1 चम्मच देनी एक टाइम में, और आपका बच्चा अगर 1 साल से बड़ा है तो आपको 2-2 चम्मच हर टाइम देनी है। अब मैंने इसमें ऐड किया था काला नमक। हमें 1 पिंच काला नमक ऐड करना है और अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये जो पानी है वो 1 चमचा रह गया है। अब हम फ्लेम बंद कर देंगे गैस। अब हम इसे छान लेंगे। अगर फ्रेंड्स आप ये काढ़ा अपने बच्चे को देते हैं तो आप देखेंगे कि एक दिन में 70% आप कफ, खांसी और कोल्ड में फ़र्क देखेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 1/4 चम्मच शहद। शहद कफ को पिघलाता है। कफ वॉमिट, पॉटी या नोज़ के थ्रू बाहर आ जाता है, और ये जैसे इसका टेस्ट भी अच्छा कर देता है ताकि बच्चा आराम से ले सके। फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। ओके फ्रेंड्स, बाय।